क्या आपका भी शरीर विटामिन D3 और कैल्शियम की कमी से जूझ रहा है? आपकी हड्डियों में कट कट की आवाज़ आ रही है और जो है दिन भर थकान से महसूस होती है, तो उसके लिए आपको हम उसका सलूशन बताते हैं आज। एक आता है जो है विटामिन D3, जो कि कोलिकैल्सिफेरॉल, इसका कम्बिनेशन होता है। इसको सप्ताह में 1 बार लेना होता है, रात में सोते वक्त। अगर इसको आप दूध में मिला के लेंगे तो और अच्छा रिजल्ट इसका आएगा। और एक आपको डेली लेना है कैल्शियम विद विटामिन D3 टैबलेट 500 mg में। 2 महीने तक लगातार लीजिए, सारी दिक्कतें जो हैं कैल्शियम की ख़त्म हो जाएंगी। इसका सेवन करें 2 महीने बाद, उसका रिजल्ट जैसे हो बताएं।